हेलो एंड नमस्कार दोस्तों। क्या आपको भी बार बार खांसी ने परेशान कर रखा है? ऐसे में आपने बहुत सारी सिरप का इस्तेमाल किया होगा लेकिन आपको खांसी से आराम नहीं मिल रहा होगा। तो दोस्तों आज मैं आप सभी को बताने वाला हूं एक बहुत ही अच्छी सिरप जेडेक्स सिरप के बारे में। दोस्तों ये बहुत ही प्यारी सिरप है। इसका इस्तेमाल आप अपने पुरानी से पुरानी खांसी को ठीक करने के लिए भी कर सकते हैं। गाइस बात करें इसके इंग्रेडिएंट्स की तो इसमें आपको डेक्स्ट्रोमेथाफेन हाइड्रोक्लोराइड के साथ साथ क्लोरफेनिरामाइन मैलेट देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत ही अच्छा वर्क करता है सूखी खांसी यानी ड्राई कफ को ठीक करने के लिए। गाइस बात करें इसके प्राइस की तो ये 100 ml की बोतल आपको 184 के आसपास देखने को मिल जाती है और इसे डॉक्टर रेड्डी कंपनी द्वारा बनाया जाता है। डोज के बारे में बात करें गाइस तो ये 10 से 15 ml सुबह तथा शाम आपके कंडीशन के अकॉर्डिंग डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करते हैं।